अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम बैक टू अवर यूट्यूब चैनल वी द राइडर्स। सबसे पहले तो माज़रत करना चाहते हैं क्योंकि बहुत देर के बाद वीडियो अपलोड हो रही है। आज जिस बाइक का रिव्यू हम करने वाले हैं वो है 2023 मॉडल CG125 जो होंडा ने अभी लॉन्च किया है। आज के इस छोटे से वीडियो में हम इस बाइक का छोटा सा रिव्यू और इसके स्पेसिफिकेशंस को डिस्कस करेंगे, साथ साथ इसकी करंट प्राइस भी आपको बताते चलेंगे। ये बाइक जो है 2 कलर वेरिएंट्स में लॉन्च हुई है, रेड और ब्लैक में। अब इस बाइक के स्पेसिफिकेशंस को डिस्कस करेंगे और साथ साथ प्राइस को भी। 4 स्ट्रोक सिंगल सिलेंडर एयर कूल्ड इंजन है इस बाइक में जो 125 सीसी की डिस्प्लेसमेंट के साथ आती है। 4 स्पीड गियरबॉक्स ट्रांसमिशन सिस्टम है और 11.0 हॉर्स पावर जनरेट करती है एट 8500 RPM और टॉर्क जो जनरेट करती है वो 9.0 न्यूटन मीटर टॉर्क एट 7500 RPM और पेट्रोल की जो कैपेसिटी है वो 9.2 लीटर्स है और फ्यूल एवरेज देती है आराम से 45 किलोमीटर्स पर लीटर दे देगी और ड्राइव वेट 99 kgs है और इस बाइक का जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो 132 mm है। फ्रंट पर जो हमें टायर मिलता है वो 2.50/18 का एक टायर है विद जो सेम होल्ड शॉक्स होते हैं होंडा 125 में वही वाले दी गए हैं और 3.00/17 का टायर हमें बैक पर मिल जाता है विद टेलीस्कोपिक शॉक्स। और इस बाइक की जो लेटेस्ट प्राइस है अभी वो है 1,79,900 रुपये। और साथ साथ इसी वीडियो में आप इस बाइक के साउंड पर भी मुलाज़ा फरमाइएगा। इस बाइक में जितने चेंजेस हैं स्पेसिफिकेशंस हैं वो 2022 के मॉडल वाली हैं, मतलब कुछ ख़ास चेंज नहीं किया गया है। अगर जो चीज़ चेंज की गई है वो बस है इस बाइक का स्टिकर। और मैं मिलूँगा नेक्स्ट वीडियो में जिसमें आपको मैं स्पेशल एडिशन का भी रिव्यू कराऊँगा। इस वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल को लाज़िम सब्सक्राइब करें। मैं आपको मिलूँगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़, थैंक यू सो मच।